हेलो दोस्तों। आज मैं आपको दिखाऊंगा किसी भी गाने की रिंगटोन कैसे बनती है। सबसे पहले आप प्ले स्टोर में जाइए, फिर वहाँ क्लिक कीजिए MP3, फिर कट्टर CUTTER, फिर रिसर्च कीजिए। सबसे ऊपर वाला है, उस पर क्लिक करना है, इसे इंस्टॉल कीजिए। फिर इसे ओपन कीजिए, फिर कट सॉन्ग्स म्यूजिक, इस पर क्लिक कीजिए। ऊपर कोई भी गाना सर्च कीजिए जो आपका मनपसंद हो। ये आ गया सबसे ऊपर। मैं इसकी टून बनाना चाहता हूँ, ओके कीजिए। इसे खींचिए, इतना कट मारिए। ये नाराजगी कागजी सारी तेरी, मेरे सोहणिया सुन ले मेरी दिल दियां गल्लां, करांगे नाल नाल बैठ के करांगे नाल नाल बैठ के दिल दियां गल्लां, करांगे नाल नाल बैठ के अख नाले अख नू मिला के दिल दियां गल्लां करांगे रोज रोज बैठ के सच्चियां मुहब्बतां निभा के। सताए मैनू क्यों, दिखाए मैनू क्यों, एवें छोटी मोटी रुस के रुसा के दिल दियां गल्लां करांगे नाल नाल बैठ के अख नाले अख नू मिला के। स्टॉप कीजिए, उसको सेव कर दीजिए। ये आइकन आपको दिखा दे रहा होगा किताब का, इस पर क्लिक कीजिए, सेव करिए, ये सेव हो जाए। थैंक यू सो मच।